अगली मुद्रा है सूखी खांसी मुद्रा। कई बार कई लोगों को खांसी तो आती है लेकिन कफ नहीं आता, उसके कारण से बेचैनी बहुत होती है, लगातार उठती रहती है। इसमें यह मुद्रा बहुत कारगर है। इसमें सूर्य मुद्रा, इंद्र मुद्रा और आकाश मुद्रा तीनों को मिलाकर के बनाते हैं। तो गले में जमा हुआ जो कफ है वो बाहर आएगा। गर्मी, सूर्य तत्व गर्मी देता है, ये सूर्य मुद्रा है। और इसमें इसके साथ मिला दिया इंद्र मुद्रा, यानी जल तत्व की उंगली है, और मध्यमा को भी मिला देना, ये आकाश तत्व है। तीनों को मिला करके लगा देना। इससे तर्जनी को सीधा रखना। इसको 30 मिनट करेंगे, 30 मिनट 45 मिनट तक इसको कर सकते हैं। इसको करने से सूखी खांसी में कफ बाहर निकालने के लिए बहुत अच्छा रहेगा।